एक संत रेलवे स्टेशन पे बैठ के रामायण पढ़ रहे थे। तभी एक दंपति आके उनसे पूछते हैं, आप ये क्या पुरानी सी रामायण पढ़ रहे हैं? आजकल तो इतना कुछ नया पढ़ने को है। उसी समय उनकी ट्रेन आ जाती है। संत ट्रेन में चढ़ गए। तब उन्हें ट्रेन में जोर से किसी के चिल्लाने की आवाज आती है। तो देखते हैं ये तो वही युवक है। उसके पास जाके रोने की वजह पूछते हैं। युवक बताता है कि वो तो ट्रेन में चढ़ गया, लेकिन उसकी पत्नी स्टेशन पे छूट गई। तब संत कहते हैं कि अगर तुमने रामायण पढ़ी होती तब तुम्हें पता होता। राम जी ने खुद नाव पर चढ़ने से पहले सीता जी को चढ़ाया था।